तुझे एक छोटा सा पार्ले जी का बिस्कुट मैंने क्या खिला दिया, तू तो मेरा दोस्त ही बन गया। तू तो पीछे भी नहीं छोड़ रहा। यार ये होती है यारी, इतनी लंबी यारी। आज की डेट में इंसान खिलाया पिलाया, खूब खिलाया पिलाया और निकल लिया पतली गली को। मगर ये बेजुबान जानवर है ना, इनको एक छोटा सा बिस्कुट क्या खिलाओगे ना, ये पूरी जिंदगी आपके साथ रहेंगे। ये देखो, सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा बिस्कुट खिलाता हूँ इनको, ये दूर से पहचान जाते हैं कि कोई मेरा दोस्त आया है।